Hello everyone, welcome to Law and More. This is Chandni Malhotra and it is my second tutorial on family laws. So till now what we've covered is the basic sources of law, different schools of thoughts involved in Hindu law and Muslim law. Then we started with the Hindu Marriage Act and I discussed with you the definitions given in the act. Now without further ado, let's get started. So we have to do today section number 5, which talks about the conditions essential for a valid Hindu marriage. Now why, first of all, you have to define ki kaun si conditions hai jisse Hindu law mein koi bhi aapki marriage valid hogi. Why? Because in case your marriage doesn't work out, then of course the guy and the girl, they do have some rights against each other. To ye nahi hona chahiye ki kal ko aap court mein gaye aur aap bol rahe ho ki isne mere sath aisa kiya, isne mere sath aisa kiya, now I want divorce and I need maintenance. So to have any such claim, first of all you have to prove that your marriage was valid. So that is why section 5 clearly says that these are the 5 conditions which will make your marriage valid. The first and the foremost is called that there should be no bigamy. It means jab aap shaadi kar rahe hain to jo aapka husband hai ya jo aapki wife hai uska koi spouse already living nahi hona chahiye. To agar wo pehle mar chuka hai shaadi kari thi to that's fine, but at the time of your wedding there should be no living spouse. ओके अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं. अगर ऐसा है तो मतलब वो इंसान बायगमी कमिट कर रहा है तो हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 17 के हिसाब से दैट्स अ पनिशेबल एक्ट. और उसकी पनिशमेंट कहाँ दी हुई है? दैट्स गिवन अंडर सेक्शन 494 एंड 495 ऑफ IPC. सो दैट्स हाउ सेक्शन 5 का जो फर्स्ट ग्राउंड है विच मेक्स योर कंडीशन विच इज़ योर कंडीशन फॉर अ वैलिड मैरिज, उसका कॉन्सिक्वेंस दिया हुआ है सेक्शन 17 ऑफ द हिंदू मैरिज एक्ट. और वो कहाँ पनिशेबल है? सेक्शन 494 एंड 495 ऑफ IPC. इंपॉर्टेंट फॉर योर पेपर. एक चीज और इसी कंडीशन से रिलेटेड है, अगर कोई शादी होती है जिसमें बायगमी कमिट हो रही है तो वो शादी क्या होती है? वॉइड होती है. अब हिंदू मैरिज एक्ट में सेक्शन 11 में वॉइड मैरिजेस दी हुई हैं, सेक्शन 12 में वॉइडेबल मैरिजेस दी हुई हैं. अब वो क्या होती है वो मैं भी आपको बताऊंगी. वंस वी विल डू इट, यू शुड जस्ट नो इफ दिस कंडीशन इज वायलेटेड देन योर मैरिज बिकम्स अ वॉइड मैरिज. इसमें हम दो केसेस कर लेते हैं वेरी इंपॉर्टेंट, जिसपे यूजुअली मैच द कॉलम में क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं द UGC नेट पेपर. फर्स्ट इज द सल्ला मुद्गल केस. इन दिस पर्टिकुलर केस सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि अगर एक आपकी हिंदू मैरिज एक्ट में आपकी शादी हो चुकी है दो हिंदुओं की, उसके बाद अगर हस्बैंड जो है वो अपोस्टेसी करते हैं, अपोस्टेसी का मतलब क्या है, अपना धर्म आपने रिनाउंस कर दिया और अब आप दूसरे धर्म में कन्वर्ट हो गए, तो इस पर्टिकुलर केस में जो हस्बैंड था वो इस्लाम में कन्वर्ट हो गया था, फिर आप दूसरी शादी करते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपकी पहली शादी थी जो हिंदू मैरिज एक्ट में हुई थी वो खत्म हो गई. नो, सो योर फर्स्ट मैरिज अंडर द हिंदू मैरिज एक्ट इज स्टिल वैलिड. And also you can be booked for bigamy under IPC section 494. Okay? The same thing was reiterated by the Supreme Court in the year 2000, in which case it is the case of Lily Thomas. Lily Thomas was a senior advocate, so she had filed this case in the court. So it's Lily Thomas versus Union of India. इस केस में भी सेम चीज़ बोली थी कि सिर्फ आप अपोस्टेसी करते हो, अगर आप अपोस्टेट बन गए, आपने अपना धर्म रिनाउंस कर लिया, does not mean that you're free from your first marriage with a Hindu woman. No, so your marriage also sustains and you can be booked under bigamy offense. So ye ho gaye two cases. Now the second condition under section 5 for a valid marriage is, one, you are incapable of giving a valid consent. आपकी शादी हो रही है लेकिन आपको कुछ ऐसा unsoundness of mind है जिससे आपका जो consent है वो valid consent नहीं दे पा रहे, मतलब you are not in that state of mind कि अगर आप बोल रहे हो कि हाँ मुझे इससे शादी करनी है उसको valid नहीं माना जाएगा, because आपका unsoundness of mind is of that nature that you are incapable medically that you can give a valid consent. Or you are capable of giving a valid consent. आप medically उस समय जब आपकी शादी हो रही है आप consent दे सकते हैं, but आपका जो mental disorder है वो इस तरीके का, it is of such nature that वो marriage के लिए unfit है, या वो procreation of children, बच्चों के creation के लिए future में unfit है, तभी भी आपकी शादी जो है valid नहीं मानी जाएगी. या आपको कुछ recurrent attacks आते हैं insanity के, तो आप वैसे normal behave करते हो लेकिन आप कुछ कुछ time में recurrent means after a particular interval you get those insanity attacks wherein you behave abnormal. तो हम इसको एक ही में पढ़ेंगे. सो वन, यू आर नॉट केपेबल ऑफ गिविंग अ वैलिड कंसेंट बिकॉज ऑफ योर अनसाउंडनेस ऑफ माइंड, और यू आर केपेबल ऑफ गिविंग अ वैलिड कंसेंट बट इट इज़ नॉट फिट फॉर योर प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रन और फॉर योर मैरिज, और यू गेट सम रेकरेंट अटैक्स ऑफ इंसैनिटी. तो इन कंडीशन में आपकी जो मैरिज है वो वैलिड नहीं मानी जाएगी. अब ये वॉइड नहीं होती, ऐसी मैरिजेस क्या होती हैं? वॉइडेबल होती हैं. अभी मैंने आपको बताया इट इज़ अंडर सेक्शन 12. तो अगर आपकी फर्स्ट कंडीशन मीट नहीं होती तो वो आपकी मैरिज वॉइड हो जाती है, लेकिन जो सेकंड कंडीशन है ये वाली जो है इट मेक्स योर मैरिज वॉइडेबल. नाउ द थर्ड वन इज योर एज रिक्वायरमेंट. तो एज रिक्वायरमेंट
Now the third condition for a valid marriage under 5.3 subsection 3, it talks about the age requirement. So the ladka has to be minimum 21 years of age and the ladki has to be minimum 18 years of age at the time of marriage. In case this requirement is not met, wo dono jo hai under age hain, to aapki shaadi kya ho jati hai? Voidable again. To jaise second condition aapki shaadi ko voidable banati hai, ye wali condition bhi aapki shaadi ko voidable banati hai under section 12. To remember this, this is important for your paper. Okay, ab isme ek case kar lete hain. The case is called P. Venkataramanna versus State of Andhra Pradesh. So isme High Court of Andhra Pradesh ka judgment ye hai ki agar aapki age ke hisab se shaadi nahi bhi hoti, so even if you are a guy and you are below 21 and if you are a girl you are below 18, तो आपकी शादी ना ही void होगी ना ही voidable होगी, आपकी शादी फिर भी absolutely valid मानी जाएगी, right? तो अगर आपकी कम उम्र में शादी हो गई थी वो शादी आपकी valid ही मानी जाएगी. But इस चीज़ को जो है after 2006 कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट ख़त्म कर दिया गया, बिकॉज निर्भया केस के बाद वी हैड दिस प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज एक्ट ऑफ 2006, जिसमें क्लियर बोला है कि लड़की की जो एज ऑफ कंसेंट है वो 18 ईयर्स है. तो अगर 18 साल से कम की लड़की कंसेंट देती है उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है. सो दैट वेज अब इफेक्ट क्या है, सो नाउ द करंट पोजिशन इज दैट अगर आप की शादी होती है 18 साल से कम की उम्र में तो आपका कंसेंट वैलिड नहीं माना जाएगा और आपकी शादी क्या है, अवॉइडेबल है, तो आप इसको अवॉइड घोषित करा सकते हैं. ओके, नाउ द नेक्स्ट फोर्थ कंडीशन इज प्रोहिबिटेड डिग्री एंड फिफ्थ इज सपिंडा. आई हैव एक्सप्लेन यू व्हाट इज द मीनिंग. तो अगर आपकी शादी जो है किसी ऐसे इंसान से होती है जो आपके साथ प्रोहिबिटेड डिग्री में ही आता है या जो वो आपके सपिंडा रिलेशन में आता है, तो आपकी शादी क्या है, अवॉइड. तो हमने सेक्शन 5 में टोटल 5 कंडीशंस करी हैं. तो जो कंडीशन 1 है एंड फोर्थ एंड फाइव, वन वो उसकी बायगमी नहीं होनी चाहिए, प्रोहिबिटेड या सपिंडा, इन तीन केसेस में जो आपकी शादी है वो सेक्शन 11 के अंदर वॉइड मानी जाती है. लेकिन जो हमने दो कंडीशन करी है, एक हमने एज वाली करी है और एक हमने कंसेंट वाली करी है, जिसमें मैंने आपको तीन एग्जाम्पल दिए कंसेंट के, तो इन केसेज में आपकी शादी क्या हो जाती है, वॉइडबल हो जाती है अंडर विद सेक्शन 12. अब हम समझ लेते हैं वॉइड एंड वॉइडबल होता क्या है. सेक्शन 11 कहता है वॉइड. वॉइड बेसिकली वो मैरिजेज होते हैं विच इज गॉट नो सैंक्टिटी इन द आईज ऑफ लॉ. मतलब पहले दिन से ही यू नो इट इज एब इनिशियो वॉइड. लॉ नेवर रिकॉग्नाइजेज इट. लॉ सेज दैट इट हैज नेवर हैपेंड फॉर अस. तो इसकी कोई वैल्यू ही नहीं. तो आपने शादी करी आपके हिसाब से हुई है, लेकिन कानून की नज़रों में वो कभी शादी थी ही नहीं. ये तो हो गया वॉइड. उसके बाद वॉइडेबल क्या होता है, जब तक आप उसको वॉइड घोषित नहीं कराओगे कोर्ट में, दैट्स अ वैलिड मैरिज. तो अगर आपने अंडर एज आपकी शादी हो भी गई वो वैलिड है, लेकिन जब आपकी एक बार आप 21 प्लस हो गए या 18 प्लस हो गए फीमेल, तब आप कोर्ट में जाके बोल सकते हो कि भैया हमारी शादी जो है उम्र से पहले करा दी गई थी, तो हम इस शादी को ख़त्म करना चाहते हैं. तो मतलब आप उसको वॉइडेबल बना रहे हो, मतलब वो वॉइड होने के एबल है, काबिल है, राइट. सो दैट इज़ कॉल्ड वॉइडेबल बेसिकली. नाउ सेक्शन 12 में वॉइडेबल मैरिजेस के और भी दो कंडीशंस दिए गए हैं. दो तो मैं आपको बता चुकी हूँ, 5.2 में और थर्ड कंडीशन एज वाला एंड कंसेंट वाला. उसके अलावा अगर आपकी शादी जब हुई है और आपकी जो वाइफ है वो उस टाइम पे ऑलरेडी प्रेग्नेंट थी, सो आफ्टर द मैरिज यू गॉट टू नो दैट द वाइफ वॉज ऑलरेडी प्रेग्नेंट, इन दैट केस ऑल्सो योर मैरिज बिकम्स अवॉइडेबल. लेकिन उसमें कंडीशन ये है कि आपको within 1 year of your marriage you have to go to the court and you have to tell the court that this was the case and I want the marriage to be over. So that is one. Uske alawa section 12 mein there is one more condition. It says that agar aapki shaadi ke baad aapko pata laga ki the other partner is impotent, jiske chakkar mein aapki shaadi consume hi nahi hui hai, consume as in there has been no sexual intercourse between the husband and the wife, that also becomes one of the grounds to make your marriage voidable. So I hope void and voidable is clear, the conditions of marriage is clear. Now, the next thing that you should know is section 6 to repeal ho chuka hai, section 7. Section 7 pe as such kuch question nahi aata. You should know is Hindu marriage ki validity jab aapko proof karni hoti hai, it's basically the ceremonies which is important. To agar aap court mein proof kar dete ho ki aapki jo shaadi hui hai that has happened as per the customary rites and as per the ceremonies, then presumption yehi rahegi ki shaadi jo hai wo valid hai. और वो केसेस जहाँ पे आपका कस्टम कहते हैं कि सप्तपदी होना चाहिए, मतलब 7 फेरे होने चाहिए, तो जैसे ही 7वां फेरा कंप्लीट होता है आपकी शादी वैलिड हो जाती है. इसमें एक केस इंपॉर्टेंट है, दैट्स फेमसली कॉल्ड एज दलगोंटी केस. यू मे राइट इट डाउन द नेम ऑफ द केस, इट्स दलगोंटी राघवा रेड्डी वर्सेस स्टेट. दिस इज ऑफ 1966. इसमें बेसिकली ये था, हस्बैंड एंड वाइफ जो थे दे वर ऑलरेडी मैरिड, ठीक है, लड़का भी मैरिड था लड़की भी मैरिड थी, वो दोनों ने दोबारा से शादी कर ली प्रॉपर सेरेमनीज के साथ. तो जब उनके हस्बैंड वाइफ ने उनको बुक किया बायगमी के लिए कि भैया ये तो ऑलरेडी मैरिड है, उन्होंने दूसरी शादी करी है, तो उन्होंने कोर्ट में ये बोला कि हमने जो शादी करी है हमारी कोई इंटेंशन नहीं थी शादी करने की, तो ये हमारी शादी नहीं, हमने कोई बायगमी नहीं किया. लेकिन कोर्ट में ये प्रूफ हुआ विद द हेल्प ऑफ एविडेंस कि जो
जो इन्होंने शादी करी थी वो उन्होंने प्रॉपर सेरेमनीज के हिसाब से की थी. तो जिस सेरेमनीज और रिचुअल्स के हिसाब से उन लोगों के रिलीजन में शादी हुआ करती थी उन्होंने प्रॉपर वैसे करी थी. तो कोर्ट ने बोला कि जहाँ पर आप प्रॉपर सेरेमनीज के साथ शादी करते हो तो वो वैलिड मैरिज है. आप ये नहीं बोल सकते कि हमारी इंटेंशन नहीं थी. सो बेसिकली सेरेमनीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड वंस यू डू अ मैरिज एज पर द कस्टमरी राइट्स एंड रिचुअल्स इन योर रिलीजन और योर कास्ट और योर ग्रुप देन यू कैन नॉट डिनाई कि हमारी इंटेंशन ही नहीं थी शादी करने की. एंड देयर इज अनदर केस, इस पर भी एक दो बार क्वेश्चन आया हुआ. दिस इज कॉल्ड नागालिंगम वर्सेज शिवगामी. यू मे राइट इट डाउन. इट्स नागालिंगम वर्सेज शिवगामी. इट्स ऑफ 2001. सुप्रीम कोर्ट ने इसमें भी यही बोला था कि अगर आपको अपनी शादी को वैलिड प्रूफ करना है तो आप सिर्फ यही नहीं बोल सकते कि हमने सेरेमनीज परफॉर्म की थी. कुछ एसेंशियल सेरेमनीज होती हैं, जब तक वो नहीं होंगी तो शादी संपूर्ण नहीं होती. फॉर एग्जांपल जैसे हिंदुओं में मेजॉरिटी में सात फेरे का कॉन्सेप्ट होता है. तो जब तक आपके सात फेरे पूरे नहीं होंगे शादी इज़ नॉट इनफ. ये नहीं कि पंडित जी ने आके मंत्र पढ़ लिए. नो, द फेराज हैव टू बी कम्प्लीटेड. सो कॉट सेट that the essential ceremonies must also be performed in order to make the marriage a valid one. Now section 8 talks about registration. Registration के लिए जो है states को power दिया कि वो rule बना सकते हैं कि भाई कौन कौन से documents जो हैं वो parties को preserve करने चाहिए to show that they were validly married. और क्या registration compulsory होना चाहिए नहीं होना चाहिए तो states के पास power है. तो अभी तक all over country में registration is not mandatory but there are fewer states which have come up with a compulsory registration like Maharashtra है, Gujarat है, तो वहाँ पर it's compulsory. Then section 9 and 10. 9 is restitution of conjugal rights. तो जो 9 तक के जितने sections हैं वो शादी को बनाए रखने की बात कर रहे हैं. अभी तक हम separation पे नहीं आए हैं. तो restitution of conjugal rights का मतलब क्या होता है? Restitution मतलब restore करना, किसी चीज़ को वापस से store करना. Conjugal rights means your rights relating to your matrimony, आपकी शादी से related आपके जो भी conjugal rights है. तो इसमें क्या होता है, अगर कोई भी एक पार्टी जो है बिना reasonable excuse के दूसरी पार्टी की company से withdraw कर लेती है, मतलब basically उसको छोड़ के चली जाती है, ठीक है. अब इसमें भी बहुत interpretation है कि आप छोड़ के दूसरे घर में चले गए हो या दूसरे कमरे में अलग रहते हो या आप चूल्हा चौका शेयर नहीं करते, उसको भी हम withdrawal ही बोलते हैं, ठीक है, कि आप अपना अलग खाना बना रहे हो, आप अलग रूफ में रह रहे हो. सो अगर वन पार्टी withdraws फ्रॉम दी कंपनी ऑफ दी अदर पार्टी विदाउट रीजनेबल एक्सक्यूज, तो वो जो दूसरी पार्टी है वो कोर्ट में जाके बोल सकती है कि नहीं, उस जो मेरे को छोड़ के गया है या गई है उसको मेरे पास वापस भेजो और हमारे कॉन्जुगल राइट्स को रिस्टोर करो, क्योंकि कोई मुद्दा नहीं है, वो फालतू में मुझसे लड़के बैठा है, लड़के बैठी है. तो अगर आपने थप्पड़ मूवी देखी है उसमें जब दिस एक्ट्रेस व्हेन शी लीव्स द हाउस तो उसका हस्बैंड भी सेक्शन 9 की पिटीशन सबसे पहले डालता है, दैट कॉल माय वाइफ बैक. कोई मुद्दा नहीं है बिना रीजनेबल एक्सक्यूज के. रीजनेबल एक्सक्यूज क्या था? थप्पड़ तो मारा था उसके हिसाब से, तो वो अलग रह रही है. सो दिस शुड नॉट हैपन. तो दिस इज सेक्शन 9 दैट द अदर पार्टी कैन बी फोर्स्ड टू कम एंड लिव बैक टू द अदर विद द अदर पर्सन. अब इसमें तीन जजमेंट जो है इंपॉर्टेंट है, इट कैन कम इन योर पेपर. केसेस के नाम है, पहला है टी सरिता वर्सेस वेंकटा सुबैया. 1983 का केस है. तो इस केस में जो है सेक्शन 9 की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चैलेंज हुई थी. इमेजिन करो अगर एक फीमेल जो है छोड़ के चली गई घर, वो उसका कुछ भी रीज़न है कि पति उसको तंग करता है या मेंटल क्रुएल्टी है या फिजिकल क्रुएल्टी है, व्हाट सो एवर, शी इज़ नॉट लिविंग आउट ऑफ द चॉइस. ना संविधान में आर्टिकल 21 इट गिव्स यू फंडामेंटल राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी एंड दैट पर्सनल लिबर्टी ऑल्सो इंक्लूड्स योर राइट टू प्रिवेसी. सो इट्स योर प्राइवेट चॉइस वेदर यू वांट टू लिव विद दिस मैन और नॉट. तो सेक्शन 9 को चैलेंज किया गया था. कोर्ट ने बोला था, टी सरिता के केस में हाई कोर्ट का जजमेंट है, उन्होंने ये बोला था दैट सेक्शन 9 इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल बिकॉज वेन यू आर फोर्सिंग अ वुमन और हस्बैंड फॉर दैट मैटर टू स्टे विद द अदर पर्सन आउट ऑफ देयर चॉइस, मतलब आप उनकी प्राइवेट लाइफ में यू आर इंटरफियरिंग, यू आर ट्रांसग्रेसिंग इन टू समबडीज वेरी प्राइवेट डोमेन. तो आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते. जो सेक्शन 9 है ये असंवैधानिक है, इसको स्ट्रक डाउन कर दिया. ये 1983 में था. 1984 में ही इसको रिवर्स कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा. उससे पहले एक दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट भी आया था विच सेड दैट इट इज़ वेरी मच कॉन्स्टिट्यूशनल. इट वॉज द केस ऑफ हरमिंदर कौर वर्सेज हरमिंदर सिंह. सेम इशूज़ थे पर दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि जो सेक्शन 9 है इट इज़ कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड. जब हम राइट टू प्रिवेसी की बात करते हैं तो वी ऑल हैव आर राइट टू प्रिवेसी अंडर आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. बट जब शादी हो जाती है सो यू कैन नॉट एक्सटेंड योर राइट टू प्रिवेसी विद इन द मैट्रिमोनियल विद इन द कॉन्जुगल रिलेशंस बिकॉज हस्बैंड एंड वाइफ हैव गॉट दिस प्राइवेट थिंग. तो जहाँ पे फैमिली भी इन्वॉल्व हो जाते तो आप वहाँ पे राइट टू प्रिवेसी इन्फोर्स नहीं करा सकते. तो सेक्शन 9 जो है शादियों को बनाए रखने के लिए इनैक्ट किया गया था. सो इट्स कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड एंड द सेम थिंग वॉज अपहेल्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो इन द केस ऑफ सरोज रानी वर्सेज सुदर्शन कुमार. इंपॉर्टेंट फॉर द पेपर. सेक्शन 9 को बोला था इट इज कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड वन. सो दैट्स अबाउट सेक्शन 9.
उसके बाद है सेक्शन 10. सेक्शन 10 टॉक्स अबाउट जुडिशियल सेपरेशन. सो जुडिशियल सेपरेशन एंड डिवोर्स आर टू डिफरेंट थिंग्स. डिवोर्स में क्या होता है, आपका जो कॉन्जुगल रिलेशनशिप है, मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप है, वो एकदम खत्म हो जाता है. सो लाइक ये शादी इज गॉन. बट जुडिशियल सेपरेशन में ये नहीं होता. जुडिशियल सेपरेशन इज जस्ट अ डिक्री बाय द कोर्ट विच सेज दैट ओके यू कैन लिव सेपरेटली. एंड जुडिशियल सेपरेशन के बाद भी आपकी शादी जो है वो वैलिड रहती है. और अगर एक बार जुडिशियल सेपरेशन आपको मिल गया, उसके एक साल के बाद जो है आप उसको डिवोर्स का ग्राउंड बना के डिवोर्स ले सकते हो. सो जुडिशियल सेपरेशन इज नॉट द एंड ऑफ द मैरिज. इट इज़ ओनली दैट ओके बाय लॉ यू गाइज आर अलाउड टू स्टे अपार्ट, नॉट अ प्रॉब्लम. एंड इट ऑल्सो बिकम्स अ ग्राउंड फॉर डिवोर्स अंडर सेक्शन 13 लेटर ऑन. जुडिशियल सेपरेशन के ग्राउंड्स क्या क्या, आप किस बेसिस पे कोर्ट में जा सकते हो, तो इट हैज़ ऑल द सेम ग्राउंड्स विच आर गिवन अंडर सेक्शन 13 विच आर सेम फॉर डिवोर्स एज वेल. तो जिन ग्राउंड्स पे आप कोर्ट में डिवोर्स मांगते हो जो कि सेक्शन 13 में दिए गए हैं, वही सेम ग्राउंड्स हैं जुडिशियल सेपरेशन के. पहले जुडिशियल सेपरेशन के अलग ग्राउंड्स हुआ करते थे, लिमिटेड ग्राउंड्स थे, लेकिन आफ्टर द अमेंडमेंट ऑफ 1976 नाउ द पोजिशन इज डिफरेंट एंड सेक्शन 13 डिवोर्स के ग्राउंड्स और जुडिशियल सेपरेशन के ग्राउंड्स अब एग्जैक्टली सेम हो चुके हैं. Also, you should know that once a judicial separation ka decree has been passed by the court, then jo parties hai, they are no more bound to cohabit with each other. You cannot force them to stay with each other. Okay? So, this is about section 10 and we've done already void and voidable. Ab hum aate hain divorce pe. Section 13. Ab section 13 mein jo divorce ke grounds hain, it is based on three different theories. One is fault theory. Fault theory ka matlab kya hota hai? जब आप डिवोर्स मांगने जा रहे हैं कोर्ट में, तो यू शुड गो टू द कोर्ट विद योर क्लीन हैंड्स. ये नहीं कि आप ही का फॉल्ट था, आप ही के चक्कर में आपकी शादी नहीं चली और आप कोर्ट में जाके बोल रहे हैं कि भैया मैंने उसको मारा पीटा और मेरा कहीं और अफेयर चल रहा था, मुझे डिवोर्स चाहिए. नो. सो द फॉल्ट थियरी सेज व्हेन यू आर गोइंग टू द कोर्ट यू शुड गो विद द क्लीन हैंड्स एंड द अदर पर्सन मस्ट हैव बीन एट फॉल्ट, तभी आपको डिवोर्स मिलेगा. तो पहले जितना भी डिवोर्स के ग्राउंड्स है, दे वर ऑल बेस्ड ऑन द फॉल्ट थियरी, क्योंकि शादी यूज टू बी अ सैक्रामेंटल थिंग, इट्स अ वेरी पायस थिंग. तो ऐसे तो शादी खत्म नहीं करेंगे, लेकिन अगर किसी एक पार्टी ने कुछ ऐसा काम किया जो कि बहुत ही गलत था, जिससे अब शादी जो है बिल्कुल बेसलेस हो गई है, यू कैन नॉट अफोर्ड टू लिव विद द अदर पर्सन, फॉल्ट उसका इतना ज़्यादा है, तभी डिवोर्स मिलेगा. सो अर्लियर द ग्राउंड्स वर बेस्ड ऑन द फॉल्ट थियरी विच सेज दैट वन पार्टी हैज़ टू बी एट फॉल्ट एंड द अदर पार्टी हैज़ टू बी इनोसेंट व्हेन यू आर गोइंग टू द कोर्ट. द सेकेंड ग्राउंड इज द इररिट्रीवेबल ब्रेक डाउन ऑफ मैरिज. इररिट्रीवेबल मतलब जिसको आप रिट्रीव कर ही नहीं सकते, वापस ला ही नहीं सकते. तो शादी जो है वो स्टेज पे पहुंच गई है कि इतना ब्रेक डाउन हो चुका है, मन में इतने मैल मुटाव आ चुके हैं एक दूसरे के अगेंस्ट, दैट नो मैटर वॉट आप साथ में रह ही नहीं सकते. इट्स लाइक यू नो आप अलग रह रहे हो, या तो 10-12 साल से एक वो रीज़न हो गया, या आपके घर में किसी की डेथ हो गई, या कोई इतना बीमार है आप उसको देखने भी नहीं जा रहे हो, या आपने दूसरे बंदे को इतना डीफेम कर दिया मार्केट में, उसकी इतनी बुराइयां कर दी. तो शादी जब आपकी इस कंडीशन पे आ जाती है कि आप अलग रह रहे हो इतने सालों से, या इतनी आपकी मैरिज ब्रेक डाउन हो चुकी है, सो इन दैट केस ऑल्सो कोर्ट को लगता है कि चलो ठीक है, एक का फॉल्ट नहीं है, शायद दोनों का ही फॉल्ट है, डजेंट मैटर, फॉल्ट थियरी फिट नहीं कर रही. लेकिन अगर अब हम इस शादी की कंडीशन ऐसी हो चुकी है दैट इफ़ वी डू नॉट गिव डिवोर्स, देन इट इज़ अगेंस्ट द पब्लिक इंटरेस्ट, तब तो जस्टिस का पर्पज ही डिफीट हो जाएगा. सो ऐसी शादियाँ ना ही रहे तो बेटर है, बिकॉज इट गिव्स अ वेरी बैड मैसेज इन द सोसाइटी. सो दैट्स द सेकेंड थियोरी. थर्ड थियोरी टॉक्स अबाउट द म्यूचुअल कंसेंट. म्यूचुअल कंसेंट जो है, इट केम यू नो आफ्टर 1976 अमेंडमेंट अंडर सेक्शन 13 भी. इट जस्ट सेज कि दोनों पार्टीज अगर म्यूचुअली अग्री कर रही हैं कि वो साथ में रह ही नहीं सकती, अब किसी का फॉल्ट है नहीं है, मैरिज ब्रेक डाउन हुई है नहीं हुई, डजेंट मैटर, आपकी शादी हुई, यू ट्राइड, एटलीस्ट आप एक साल साथ में रहे, और अभी आप जब आप पिटिशन प्रेजेंट कर रहे हो तब आप उससे पहले एक साल से आप अलग रह रहे थे, राइट? तो अगर आप म्यूचुअली डिसाइड कर लिया कि द शादी इज़ नॉट वर्किंग आउट और यू डोंट वांट टू वर्क इट आउट, देन यू कैन बोथ गो टू द कोर्ट एंड देन यू कैन प्रे फॉर द म्यूचुअल कंसेंट डिवोर्स. सो दीज आर बेसिकली थ्री थियोरीज. ओके, सो अर्लियर इट ओनली यूज टू बी फॉल्ट थियोरी जिसके बेसिस पे डिवोर्स मिलता था, बट नाउ इट इज ऑल्सो द म्यूचुअल कंसेंट एंड द ब्रेक डाउन थियोरी विच इज रिकोगनाइज अंडर सेक्शन 13. सेक्शन 13 वन में कुछ ग्राउंड है जो कि हस्बैंड एंड वाइफ दोनों के लिए कॉमनली अवेलेबल है डिवोर्स मांगने के लिए. उसके बाद 13(1) ए बी जो है दो ग्राउंड्स ऐड हुए 1976 अमेंडमेंट के. उसके बाद 13(2) में जो ग्राउंड्स दिए हुए हैं सबसेक्शन 2 में, वो ग्राउंड्स एडिशनल ग्राउंड्स हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ वाइफ क्लेम कर सकती है डिवोर्स मांगने के लिए. वो ग्राउंड्स क्या हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड. तो अगर हम सबसेक्शन 1 देखें तो उसमें 9 ग्राउंड्स हैं जिसपे हस्बैंड एंड वाइफ दोनों कोर्ट में जाके डिवोर्स मांग सकते हैं. सो द वेरी फर्स्ट ग्राउंड इज कॉल्ड अडल्ट्री. अडल्ट्री का मतलब क्या होता है, यू आर ऑलरेडी मैरिड बट देन यू आर हैविंग सेक्शुअल इंटरकोर्स विद अ मैन आउटसाइड ऑल्सो. तो इस ग्राउंड पे आप डिवोर्स कोर्ट में मांग सकते हो कि मेरा हस्बैंड एंड वाइफ जो है सेक्सुअली किसी और के साथ इन्वॉल्व है. सेकेंड ग्राउंड
सो द नेक्स्ट ग्राउंड इज क्रुएल्टी. अब जो क्रुएल्टी है दिस इज 1A, सो इट इज सेक्शन 13 का सब सेक्शन 1. फिर उसमें जो ग्राउंड है हमारे पास 1, 2, 3, 4, तो दिस इज 1A एंड द नेक्स्ट ग्राउंड इज 1B. सो द क्रुएल्टी एंड डिजर्शन, ये जो दो ग्राउंड है पहले सिर्फ जुडिशियल सेपरेशन के ग्राउंड थे, लेकिन 1976 के बाद इन दोनों को ऐड किया गया. ठीक है, तो क्रुएल्टी जो है, क्रुएल्टी के अलग अलग केसेस में अलग अलग डेफिनेशंस है बाय द कोर्ट. इनिशियली इट यूज टू बी ओनली फिजिकल क्रुएल्टी, कि भैया एक ने दूसरे को मारा है, एंड द वूंड्स द इंजरीज कुड बी सीन विद द नेकेड आईज. फिर कुछ टाइम के बाद विद द एक्सपेंशन इन द डेफिनेशन इट ऑल्सो बिकेम मेंटल क्रुएल्टी, कि अगर आप किसी को टॉर्चर करो, इंसान इतना परेशान है, द पर्सन इज बिकमिंग स्ट्रेस एंड डिप्रेस्ड, सो दिस इज ऑल्सो क्रुएल्टी. इट इज ऑल्सो you know the psychological cruelty, it can also be emotional cruelty. So cruelty jo hai it's a very wide thing. So isme kuch important cases hain, dekh lete hain. So first case is Dastane versus Dastane, it's of course a landmark case. Isme court ne yahi bola tha ki jo cruelty add kiya gaya hai it's a valid ground to ask for divorce. To agar koi dusre ke upar cruelty inflict karta hai of any nature whatsoever, kaisi bhi cruelty ho sakti hai, so it's a valid ground. Lekin kya cruelty aapne kari hai nahi kari hai uska koi test nahi hai aisa, kyunki alag alag cases mein क्रुएल्टी अलग हो सकती है. किसी केस में अगर हस्बैंड जो है वाइफ को महीने के 10,000 रुपये देता है तो वाइफ बहुत खुश हो सकती है, लेकिन किसी केस में वो सिर्फ उसको 10,000 रुपये देता है वो क्रुएल्टी हो सकती है. अगर मान लो वो आदमी जो है महीने का 5 लाख है, 10 लाख रुपये कमाता है, तो उसकी बीवी को 10,000 रुपये मिलेंगे, शी इज़ नॉट हैप्पी, शी इज़ लाइक यू स्पेंड सो मच मनी, मुझे तो दे नहीं रहे, तो इस केस में क्रुएल्टी होगी. लेकिन अगर आदमी महीने का 20,000 कमाता है और बीवी को 10,000 रुपये देता है, शी इज़ हैप्पी, तो देन दैट्स नो क्रुएल्टी. सो क्रुएल्टी की ऐसा कोई डेफिनेशन नहीं हो सकती, तो आप इसमें कोई रीजनेबल मैन का टेस्ट नहीं लेकर आ सकते. क्रुएल्टी डिपेंड्स अपॉन केस टू केस. सो दिस वॉज हेल्ड इन दास्तने वर्सेज दास्तने केस. उसके बाद जो नेक्स्ट केस है, दिस इज भगत वर्सेज भगत. सो दिस केस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर क्रुएल्टी. इस केस में कोर्ट ने ये बोला था कि क्रुएल्टी जरूरी नहीं है सिर्फ फिजिकल होनी चाहिए, इट कैन ऑल्सो बी मेंटल क्रुएल्टी. सो एट टाइम्स यू कैन नॉट सी एनी मार्क्स ऑन समबडी इज बॉडी की सामने वाले ने इसको टॉर्चर किया है, बट इफ समबडी इज अंडरगोइंग अ लॉट ऑफ मेंटल ट्रॉमा दैट इज ऑल्सो क्रुएल्टी. तो अब तक क्रुएल्टी की डेफिनेशन जो है वो फॉल्ट थियोरी पे चल रही थी, कि एक इंसान जो है क्रूअल है जिससे सामने वाले को परेशानी हुई. लेकिन 2006 के बाद से सुप्रीम कोर्ट ने जो है क्रुएल्टी की डेफिनेशन को और वाइडन कर दिया. सो दिस रियली हैपन्ड फर्स्ट टाइम इन द केस ऑफ नवीन कोहली वर्सेस नीतू कोहली. इंपॉर्टेंट, इसमें कोर्ट ने ये बोला था कि जब आपकी शादी ऐसी स्टेज पे आ गई है जिसमें आप पति पत्नी एक दूसरे के साथ रिश्ता निभा ही नहीं पा रहे, सो मैरिज हैज बेसिकली ब्रोकन डाउन इन अ सेंस दैट इट कैन नॉट come back to the original shape no matter what. So even if you try like harder, so irretrievable breakdown ho gaya, you cannot resume it back to the original normal sense. To ye bhi agar uske baad bhi agar aap husband wife ko jo hai divorce nahi de rahe, to aap cruelty kar rahe, so it amounts to cruelty basically against both of them. So in such a case, jaisa agar shaadi aapki itni breakdown ho chuki hai that it is beyond any repair, so this also amounts to cruelty, aur is ground pe parties ko divorce mil jana chahiye. And the similar thing was reiterated by the Supreme Court in the case of Samar Ghosh versus Jaya Ghosh. Important for your paper again, Samar Ghosh versus Jaya Ghosh in the year 2007. इसमें भी कोर्ट ने बोला कि जिस केस में आपकी जो शादी है दैट इज़ बियॉन्ड रिपेयर्स. इस केस में बेसिकली क्या था, दोनों पार्टी जो थे दे वर वेरी इन्फ्लुएंशियल पीपल, दे बोथ वर IAS ऑफिसर्स, एंड जो लेडी थी उसकी ऑलरेडी सेकेंड मैरिज थी. नाउ दिस गाइज there was no tuning as such. This woman she was living apart from this husband for almost 10 years and plus, aur wo itna bimar ho gaya tha, she never used to go and see him also. To court ne bola ki there is no point ki hum divorce mana kare, even though as such kisi ka fault nahi hai, but the marriage has broken down and it is beyond any repair. So in this case, this was also held to be a case of cruelty and then the divorce was granted. Okay, so ye ho gaya hamara, do grounds humne kar liye. First adultery and second is cruelty, which was added in 1976. I've discussed with you the important cases. Now next is desertion. Desertion का मतलब होता है दूसरे को छोड़ देना, desert कर देना उसको. तो इस केस में क्या है कि अगर एक पार्टी ने दूसरी पार्टी से आप अलग रह रहे हो 2 साल से, तो मतलब जब आप पिटिशन डाल रहे हो डाइवोर्स की, उसको पहले आपको शो करना पड़ेगा कि आप 2 साल से ऑलरेडी अलग रह रहे हो, एंड देयर हैज़ बिन नो कोहैबिटेशन, यू गाइज हैव नॉट बिन मीटिंग, यू गाइज हैव नॉट बिन मेकिंग आउट नथिंग. तो अगर 2 साल से आप ऑलरेडी अलग रह रहे हो, दिस ऑल्सो बिकम्स वन ऑफ योर ग्राउंड फॉर डाइवोर्स. दिस इज कॉल्ड डिजर्शन. नेक्स्ट इज कन्वर्जन. कन्वर्जन का मतलब क्या होता है, ये एक्ट हिंदुओं के लिए. तो अगर आपने अपोस्टेट किया, आपने अपना धर्म रिनाउंस कर दिया, आप किसी और धर्म में परिवर्तित हो गए, तो इस ग्राउंड पे भी वाइफ या हस्बैंड जो है कोर्ट से डिवोर्स मांग सकते हैं. नेक्स्ट इज इनक्योरेबली साउंड माइंड और मेंटल डिसऑर्डर दैट दे कैन नॉट लिव ईच अदर विद ईच अदर. तो आपका जो अनसाउंड माइंड है चलेगा, लेकिन वो इनक्योरेबल है, वो बंदा ठीक ही नहीं हो सकता. इट ऑल्सो बिकम्स अ ग्राउंड फॉर डेट.
तो बेसिकली ये नहीं कि कोई भी मेंटल डिसऑर्डर को कि बंदे को भी प्रॉब्लम है तो आपने उसको छोड़ दिया, लेकिन अगर उसका मेंटल डिसऑर्डर या अनसाउंडनेस ऑफ माइंड इज ऑफ दैट लेवल दैट यू नो इट इज अनफिट फॉर द मैरिज, इफ यू कैन शो विद इनफ एविडेंस दैट द गाय बिकम्स वेरी एंग्री और मे बी हीज लॉस्ट टोटल कंट्रोल ओवर द टेम्पर और मे बी इट्स अनफिट फॉर द चिल्ड्रन या बच्चा पैदा करने में प्रॉब्लम हो रही है, सो दिस यू नो दिस काइंड ऑफ मेंटल डिसऑर्डर बिकम्स अ ग्राउंड फॉर द डाइवोर्स. नेक्स्ट इज वायरुलेंट एंड इनक्योरेबल लेप्रोसी. अगर तो आपकी लेप्रोसी की बीमारी है वो इनक्योरेबल है तो लेप्रोसी में भी यू गॉट वेरिएशन, तो अगर क्योरेबल है देन यू कैन नॉट आस्क फॉर डाइवोर्स, बट इफ इट्स इनक्योरेबल एंड इफ इट्स वायरुलेंट इन नेचर इन दैट केस यू कैन ऑफकोर्स गो फॉर डाइवोर्स. एंड नेक्स्ट इज वेनेरियल डिसीज ऑफ कम्युनिकेबल नेचर. सो वेनेरियल इज रिलेटिंग टू योर सीक्रेट बॉडी पार्ट्स. तो अगर ऐसे कोई बीमारी आपको वेनेरियल डिसीज जो कि कम्युनिकेबल है, अगेन अगर वो कम्युनिकेबल नहीं है देन यू कैन सस्टेन योर मैरिज, लेकिन अगर आपको पता है कि वैन यू गेट सेक्शुअली इन्वॉल्व विद योर पार्टनर देन द बीमारी माइट कम ऑन टू यू ऑल्सो, राइट? तो इस केस में यू कैन ऑलवेज आस्क फॉर डाइवोर्स. नेक्स्ट इज रिनाउंसिएशन ऑफ द वर्ल्ड. बंदे ने वर्ल्डली रिनाउंस कर दिया, सन्यासी बन गए जैसे बुद्धा ने किया था, ओके लॉर्ड बुद्धा ने. तो अगर आपका पति या पत्नी जो है सन्यासी बन गए हैं, सब कुछ घर बार त्याग दिया, इस केस में आप उनसे डाइवोर्स मांग सकते हैं. द नेक्स्ट इज द पर्सन इज अनहर्ड ऑफ फॉर पास्ट 7 ईयर्स. तो एविडेंस एक्ट में एक प्रिजम्पशन है कि अगर आपको 7 साल से किसी ने ना देखा है ना सुना है, उन लोगों ने स्पेशली जो लोग आपसे यूजुअली बात करते हैं, जिन लोगों के आप कांटेक्ट में अब तक आ ही चुके होते, तो अगर 7 साल से आप बिल्कुल ही लापता हैं, आपके बारे में कुछ नहीं पता, तो प्रिजम्पशन होती है कानून की नज़रों में आप मर चुके हैं. वो एक एविडेंस एक्ट की बात कर रहे हैं. अब हम अगर हिंदू मैरिज एक्ट में, तो इट ऑल्सो बिकम्स अ ग्राउंड फॉर डाइवोर्स. सो नोबडी हैज सीन यू, नोबडी हैज हर्ड अबाउट यू, नोबडी नोज एनीथिंग अबाउट यू फॉर पास्ट 7 ईयर्स, देन द अदर पर्सन देन गो टू द कोर्ट एंड आस्क फॉर द डाइवोर्स. सो दीज आर ऑल द ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स एंड आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड विद यू डिफरेंट थियोरीज. देन यू शुड नो अबाउट सेक्शन 13A प्रोवाइड्स द ऑल्टरनेट रिलीफ. तो अगर आप कोर्ट में डाइवोर्स मांगने गए हैं, कोर्ट को लगता है कि नहीं अभी आपकी शादी की इतनी बुरी कंडीशन नहीं है कि आपको डाइवोर्स ही दे दिया जाए, शादी खत्म हो जाए, तो कोर्ट आपको अल्टरनेटिव रिलीफ दे देगा. वो अल्टरनेट क्या है? जुडिशियल सेपरेशन दे दिया. तो चलो अब आप साथ में रहने के लिए बाउंड नहीं हो और लेकिन आपकी शादी खत्म नहीं हुई है, तो जुडिशियल सेपरेशन के बाद अगर 1 साल तक आप अलग रहते हैं तो आपको बाद में डाइवोर्स मिल जाता है. And section 13B, it talks about mutual consent. I told you it was added by 1976 amendment and it is based on the mutual consent theory, wherein both the parties, they go to the courts saying that, you know, they've been living separately already for a year aur wo shaadi jo hai nahi chal sakti, to court may allow you. Okay, then section 14 says that कोई भी अगर आपको petition डालनी है शादी ख़त्म कराने के लिए, as in judicial separation के लिए, divorce के लिए, तो कम से कम आपकी शादी को 1 साल हो चुका होना चाहिए. यानी कि शादी अभी हुई है, 4 महीने हुए, लड़ाई झगड़ा हुआ, कोर्ट में चले गए जी, डाइवोर्स चाहिए. सो एज़ पर दिस सेक्शन 14 देर शुड बी एटलीस्ट 1 ईयर elapsed already before you go to the court. But of course there is a proviso added to it because in some cases ho sakta hai 2-3 mahine mein aapke sath itni cruelty kar di, aapko sas sasur ne itna maar peet diya ki dowry leke aao, ya ladki ne apne sas sasur ko peet diya, it can be you know any which ways. To iska proviso ye kehta hai ki agar condition jo hai usme extreme depravity hai, theek hai, to the word is exceptional hardship ya extreme depravity. Agar aapko lag raha hai ki shaadi mein itni hardship ho gayi hai ki bhaiya aap reh hi nahi sakte iske sath, to us case mein aap court mein ja sakte ho, lekin usse pehle aapko high court se leave leni hoti hai. So the general rule, within 1 year of marriage you cannot go to the court asking for judicial separation or divorce, but if you go to the high court and satisfy the high court that you know there is some exceptional hardship or depravity or high court aapko leave de deta hai, then you can go to the court to file for judicial separation or divorce. Uske baad section 16 bolta hai ki is act ke andar jo bhi bacche hain, चाहे वो लेजिटिमेट हो चाहे वो इलेजिटिमेट हो, उनका सेम अधिकार है. तो बेसिकली क्या है, जो पहले जो वॉइड मैरिजेस के जो बच्चे हो जाते थे, जो आपकी शादी जो है वॉइड है, वॉइड कब है कि आपने सपिंडा में शादी कर लिया, प्रोहिबिटेड में या बायगेमी हुई, तो आपका बच्चा पैदा हो गया, तो वो मैरिज वॉइड थी, तो बच्चा इलेजिटिमेट हो गया, ठीक है. तो अगर आपके जो बच्चा है चाहे वो वॉइड मैरिज का प्रोडक्ट रहा हो या वॉइडेबल का, पहले उनमें डिफरेंस हुआ करता था, बट नाउ दे आर ऑल ऑन द सेम फूटिंग. तो चाहे वो बच्चा लेजिटिमेट हो इलेजिटिमेट हो, दे आर कंसिडर्ड सेम इन द आईज ऑफ लॉ. देन नेक्स्ट इज सेक्शन 18. सेक्शन 18 में बेसिकली पनिशमेंट, अगर आप इस एक्ट के प्रोविजन्स जो हैं उनको वायलेट करते हो, तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि जो पनिशमेंट है 2007 में बढ़ा दी गई है. तो अगर सेक्शन 5 के प्रिंसिपल्स को वायलेट करते हो, तो पहले पनिशमेंट जो थी वो 1 मंथ तक हुआ करती थी, 1 या 2 months, एंड नाउ इट हैज़ अप टू 2 years रिग्रस इम्प्रिजनमेंट. इंपॉर्टेंट फॉर द पेपर, 2007 अमेंडमेंट में पनिशमेंट बढ़ाई थी.
Yeah, and the last thing which it says is that jo bhi proceedings act mein ho rahi hai, it has to be in camera proceedings. So nothing can really go out, nothing can be published, the names of the parties cannot be made into public. So this is about this act. I think I've covered most of the things which are important and which can come in the paper. So now we know the whole Hindu Marriage Act, total 30 sections, 18th May 1955 it had come into picture. It was the very first personal law about Hindus which got enacted. And different judgments, how the Supreme Court initially based divorces only on the basis of fault theory, which later on got expanded by also covering retrievable breakdown theory and also the mutual consent theory. Then the 1976 amendment, which had made judicial separation and divorce ka grounds as same. And then it had also added cruelty and desertion as a grounds for divorce. And then the proceedings have to be in camera. So that's all about Hindu Marriage Act, and now in the next video I'm going to come up with another legislation, probably the Hindu Succession Act. In case you guys have any doubts, any questions, you can always drop it into the comment box and like my video, share it and subscribe it. Bye bye, take care.